अरे मांग लूंगा तुम्हारे घर पे आके तुम्हारा हाथ यार। अरे नहीं कर यार ऐसे कैसे मांग लेगा यार भाई, पहले से पूछ तो ले कि वो कौन है क्या नहीं है। ये तू कौन क्या है? देख रहा है, तमाशा देख रहा है क्या? होने वाली पति और पत्नी की लड़ाई देख रहा है? ऑलरेडी वो शादीशुदा है। यार इसको छोड़। अबे तेरे घर आके तेरा हाथ मांग लूंगा। तू उधर क्या देख रही है, मुझे देख के बात करना। भाई वो उसकी पत्नी है मेरे अबे भाई। तू क्या यहाँ विश्रम के जैसे खड़ा है बेबी यार? तू मेरी बड़वे पत्नी है मेरी। पत्नी है भाई उसकी। तू गलत जगह ट्राई कर रहा था भाई।